नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूं कि आप ठीक होंगे। दोस्तों आज आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा नासा के एक नए टूल के बारे में। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी जरूर करें। ग्लोबल वार्मिंग के कारण ग्लेशियर के पिघलने से समुद्र में पानी का स्तर बढ़ जाता है, लेकिन बर्फ के पिघलने से किस स्थानीय समुद्र के तटीय शहरों में कौन सा शहर प्रभावित होगा, यह जानना एक बड़ा सवाल है। इसी सवाल का उत्तर जानने के लिए नासा के वैज्ञानिकों ने एक ऐसा टूल विकसित किया है जो इसकी भविष्यवाणी कर देगा कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण किस तटीय शहर में बाढ़ पहले आएगी। इस टूल का नाम है ग्रेडियंट फिंगरप्रिंट मैपिंग (GFM). नासा के जेट पोल्यूशन लेबोरेटरी कैलिफोर्निया के शोधकर्ताओं के अनुसार इस टूल का इस्तेमाल 293 प्रमुख शहरों पर किया गया है। इन शहरों में कर्नाटक का मंगलूर भी शामिल है। दरअसल ये टूल संवेदनशीलता पर काम करेगा। आपको बता दें कि दुनिया का 75% फ्रेश वाटर ग्लेशियर में जमा है, जिसमें ग्रीनलैंड और अंटार्कटिका के ग्लेशियर भी शामिल है। इस टूल की मदद से पता लगता है कि स्थानीय समुद्र का स्तर कितना सेंसिटिव हुआ है, यानी आइस शीट में कितना बदलाव आया है और उसकी मोटाई कितनी है। यह डिवाइस ये भी बताएगी कि कितनी आइस शीट कम हो गई है। इस डिवाइस से सेंसिटिविटी को ग्रेडियंट्स की टर्म में मापा जाएगा, जो है DS.DH, -4 से -2, -2 से 0, 0 से 2 और 2 से 4। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।